होली रंगों का त्योहार आ गया था। ये खुशी और हंसी का समय था। हमारा छोटा सा गांव खेतों और जंगलों के बीच बसा हुआ यहाँ होली बहुत खास होती थी। हम हमेशा साथ मिलकर होली मनाते थे। जवान हो या बूढ़े, हम सब इस मस्ती में शामिल होते थे। हवा में गुजिया की मीठी खुशबू और हंसी की आवाज होती थी। बच्चे इधर उधर भागते फिरते, उनके चेहरे चटख रंगों से सने होते। बड़े मुस्कुराते, उनके दिल खुशी से भरे होते। होली नई शुरुआत का समय थी। ये अपनी सारी चिंताएं भूलकर एक साथ आने का समय था। लेकिन इस साल हमारे गांव पर एक साया छा गया। एक ऐसा साया जिसने हमारे दिलों को भारी कर दिया। हमारे प्यारे बुजुर्ग रामू चाचा गुजर गए थे। उनकी यादें हमारे दिलों में हमेशा रहेंगी। वो हमारे लिए दादा समान थे। उनके बिना गांव अधूरा लगता है। रामू चाचा के चेहरे पर हमेशा मुस्कान रहती थी और उनकी आंखों में एक चमक थी। उनकी मुस्कान ने हमें हमेशा प्रेरित किया। उन्हें होली बहुत पसंद थी। होली के रंग उनके जीवन का हिस्सा थे। हर साल वो सबसे पहले होली का जश्न शुरू करते थे और उनकी ऊर्जा से पूरा गांव जीवंत हो उठता था। उनकी हंसी पूरे गांव में गूंजती थी। उनकी हंसी में एक जादू था। उनके जाने से हमारे दिलों में एक खालीपन आ गया था। गांव की रौनक जैसे चली गई थी। होली के रंग फीके लग रहे थे। रंगों में वो चमक नहीं थी। हंसी भी जबरदस्ती की लग रही थी। हर चेहरा उदास था। हम अपने रामू चाचा के बिना होली कैसे मना सकते थे? उनकी कमी हर पल महसूस हो रही थी। राधिका, हमारे गांव की एक जवान लड़की, ने भी ये उदासी महसूस की। उसके चेहरे पर चिंता की लकीरें साफ दिखाई दे रही थीं। उसे रामू चाचा की बहुत याद आ रही थी। वो अक्सर उनके साथ बिताए पलों को याद करती थी। उसे पिछली होली पर कहे गए उनके शब्द याद आ रहे थे। रामू चाचा ने हमेशा उसे प्रेरित किया था। होली नई शुरुआत के बारे में है, उन्होंने कहा था। उनकी आवाज में प्यार भरी गर्माहट थी। उनके शब्दों में एक गहरा अर्थ छुपा था। ये दुख को जाने देने और खुशी को अपनाने के बारे में है। राधिका ने इन शब्दों को अपने दिल में बसा लिया। राधिका जानती थी कि उसे क्या करना है। उसने अपने मन में एक दृढ़ निश्चय कर लिया। उसने अपना ढोल उठाया, जो रामू चाचा का पसंदीदा वाद्य यंत्र था। ढोल की ध्वनि में उसे रामू चाचा की यादें सुनाई देती थी। वो इस होली को खास बनाएगी। उसने ठान लिया कि इस बार की होली सबसे यादगार होगी। वो रामू चाचा की याद में होली मनाएगी। उनकी यादों को ताजा करने के लिए वो सब कुछ करेगी। वो अपने गांव में खुशी वापस लाएगी। राधिका का संकल्प था कि इस होली पर हर चेहरा मुस्कुराएगा। राधिका ने ढोल बजाना शुरू किया। उसकी उंगलियां ढोल की चमड़ी पर थिरकने लगीं, जैसे कोई पुरानी यादें ताजा कर रही हों। पहले तो ताल धीमी थी, एक उदास धुन जो सबके दिलों में छाई उदासी को दर्शा रही थी। गांव के लोग चुपचाप सुन रहे थे। उनकी आंखों में बीते दिनों की यादें तैर रही थीं। लेकिन धीरे धीरे ताल बदल गई। ढोल की आवाज में एक नई ऊर्जा आने लगी, जैसे किसी ने सोई हुई आत्मा को जगा दिया हो। ये तेज और जिंदा हो गई, जैसे जिंदगी के साथ धड़कता हुआ दिल। हर ताल के साथ गांव वालों के चेहरे पर एक नई चमक आ रही थी। उसने अपनी उंगलियों को पीले रंग में डुबोया, जो रामू चाचा का पसंदीदा रंग था, और उसे अपने गालों पर लगाया। यह रंग उनके लिए एक श्रद्धांजलि थी। एक एक करके गांव वाले उसके साथ जुड़ते गए। ढोल की आवाज ने उन्हें एक साथ ला दिया, जैसे एक परिवार। उन्होंने रंग उठाए। उनके चेहरे पर झिझकती सी मुस्कान आ गई। यह मुस्कान धीरे धीरे हंसी में बदलने लगी, जैसे किसी ने उनके दिलों में खुशी का बीज बो दिया हो। हवा में फिर से हंसी गूंज उठी। आवाज पहले तो थोड़ी कंपक पा रही थी, लेकिन फिर मजबूत होती गई। ये हंसी एक नई शुरुआत का संकेत थी। जैसे ही सूरज डूबा, हमने रामू चाचा की याद में अपने गांव के बीचों बीच एक आम का पौधा लगाया। यह पौधा उनकी यादों को हमेशा के लिए जीवित रखने का प्रतीक था। हमने उस साल होली उदासी और खुशी के मिश्रण के साथ मनाई। रंगों के इस त्योहार ने हमें एक नई दिशा दी। हमने रामू चाचा को याद किया। उनकी हंसी हमारे दिलों में गूंज रही थी। उनकी यादें हमारे साथ थी, हमें प्रेरित कर रही थी। हम नचे गाए, यह जानते हुए कि वो नहीं चाहते हुए खुश रहे। उनकी आंखें हमारे साथ नाची। होली रंगों के त्योहार में हमारे गांव में नई जान फूंकती थी। यह एक नई शुरुआत थी, एक नई उम्मीद के साथ।